हेलो एवरीवन, वेलकम टू अली स्टडी सर्कल। होप आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। जेकेएसएसबी की तरफ से अभी अभी रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया है जूनियर असिस्टेंट का। जो जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट थी और जूनियर असिस्टेंट कम कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्ट थी, और ये एडवर्टाइजमेंट नंबर 1 ऑफ 2022, यानी कि सिर्फ एडवर्टाइजमेंट नंबर 1 ऑफ 2022 का जो इन्होंने ये टाइपिंग का टेस्ट लिया हुआ था, रिसेंटली कंडक्ट करवाया था कुछ दिन पहले, उसका रिज़ल्ट अभी इन्होंने निकाल दिया है। तो इसका रिज़ल्ट आपको ये पीडीएफ यहाँ सामने दिख रहा होगा। तो ये एनएक्सजी रे, ये वो लड़के हैं जिन्होंने जम्मू सेंटर पे अपना एग्ज़ाम दिया था, और इनका सिर्फ रिज़ल्ट बताया गया, मार्क्स नहीं बताए गए कि 20 में से इनको कितने मार्क्स हैं। आपके मार्क्स जब आप सेकंड एग्ज़ाम जो आपका होने वाला है, वो एग्ज़ाम दे के जब आप फाइनल रिज़ल्ट आएगा तो उसमें आपके मार्क्स बताए जाएंगे कि टाइपिंग में आपके कितने मार्क्स हैं। यहाँ पे सिर्फ उन्हीं बच्चों का रिज़ल्ट है जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट पास किया, और जो लोग टाइपिंग टेस्ट में फ़ेल हो चुके हैं तो उनका नाम इसमें नहीं है। तो ये जो हमारा एनएक्सजी है, इसमें सिर्फ जम्मू के बच्चे हैं। यहाँ पे आप देखिए, तो एनएक्सजी बी है, ये है हमारे श्रीनगर डिवीज़न के बच्चे जिन्होंने दिया था, ये उनका है। श्रीनगर डिवीज़न में कम ही बच्चे, आई थिंक कुछ 20-25 बच्चे ही हैं जो श्रीनगर डिवीज़न से जिन्होंने क्वालिफाई किया है, यानी कि जिनका सेंटर श्रीनगर में था। और ये आलमोस्ट कुछ 120-130 बच्चे हैं जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट पास किया है। तो अब इनका एग्ज़ाम होगा, तो उसका कैलेंडर भी जेकेएसएसबी जल्दी निकालेगी कब आपका एग्ज़ाम होगा। तो हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे जैसे ही कोई न्यू नोटिफिकेशन आता है। तो अगर आपको ये अपडेट पसंद आया हो तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें जिनका इसमें रिज़ल्ट था, वो भी अपना रिज़ल्ट टाइमली देख पाएँ। और हाँ, लास्ट में मैं आपको यही बोलूँगा कि इस चैनल को आप ज़रूर और ज़रूर सब्सक्राइब करें, और घंटे का तो ज़रूर दबाइए, क्योंकि जब भी कोई नोटिफिकेशन आती है तो सबसे पहले हम आपको अपडेट कर पाएँ। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। तो टिल देन टेक केयर, बाय बाय, खुदा हाफिज़।